निकाल। उतने बंदे नहीं वेपन माइक करिए सब वाले नहीं है यार कहाँ चले अगर कोचिंग से चले क्या कोचिंग मैं कहीं और जगह ना गइल नहीं आ तू तो खेल रहा है ना गइल सेफ खेलते हैं यार, थोड़ा अच्छा लूट हो जाए ना, फिर मजा आएगा। हाँ कहाँ चले तो 7 नहीं उतर लेता। हाँ आइए ना उसका गेम लैग कर रहा होगा। 3 नंबर उतरा नहीं देखो नहीं आ रहा है हमारे पीछे हमारे एकदम पीछे सामने ही हमें की तरफ आगे जाना चाहिए। देखिए तू उतर तो नूब है तो काफी लैंड हुआ है। उतर देख रहे हैं क्या लोचा है यार, लैंड होते ही मेरी पावर कम हो गई। गन मिल गया यार, इन लोगों को मारूंगा। एक चर्च के ऊपर मुझे बुलेट चाहिए वाली। तो हो गया था ये बहुत आराम से। कहाँ जाएगा और कहाँ है ये देखिए चर्च के ऊपर इसको गन मिल गया। बहुत डैमेज दिया है हेल्थ भी नहीं है। नहीं निकल आइए इधर आओ। कहाँ हो? ये घर में आ गए। मारो भाई मारो इसको। बहुत सही मार दो छोड़ो मत इसको बस अब रिवाइव करो। बहुत बड़ा हेल्प है मेरा एमओ ही खत्म हो गया देख रहा हूँ तो। भाई पीछे से फायर कर दी इसने तो। अरे मैंने देख समझ नहीं रहा कौन आ गया मैं बस देखा एक बंदा दौड़ रहा है मारो उसको। एकदम डर गए। लूट रहा था मैं देखा भी नहीं कब कौन नॉक हो गया। शॉटगन है मेरे पास। बहुत अच्छा भाई मजा आ गया। हेल्थ चाहिए आपको? एक ऊपर मारा था टावर पे चर्च के। हाँ मुझे दिखा तो मेरे पास स्कोप नहीं था। अच्छा वो बंदा अलाइव हो गया छत पे है चर्च के। अच्छा ठीक है नहीं उसको मार दी। नहीं छत पे है मैंने देखा है छत पे है। आप ऊपर से मारो। हाँ अब इसको बताएंगे कौन है। शायद दो चलो ऊपर दिख तो नहीं रहा है। इसको मार देंगे रश करके मारेंगे इसको। नो मुझे ना कुछ पीछे से आकर मारना दे। हम देख रहे हैं। वो नीचे कैसे गिर गया? अरे मारा इधर है वो। अरे ऊपर लेटा है अभी नहीं आएगा उसको मार पर इधर से वो ऊपर। हाँ सही है ओह सही मार। स्क्वाड खत्म। एकदम सही पोजीशन पर कूदा था मुझको उड़ा देता अभी।
भाई मेरे पास हेल्थ नहीं है। मेरा प्यारा गन दे मैं दो तो बढ़ गया। बहुत दिन से। अरे गोली किधर गया? ये लो मेरे पास। कुछ तो दे ये लो 30 दे दे। देखो, अब लूट करेंगे आराम से। शॉटगन में बस एक गोली है कोई आ जाए तो ठोके। शॉटगन शॉटगन में हेल्प भी है इतना मस्त। शॉटगन है बड़ी जबरदस्त चीज यार। हाँ एक ही शॉट में नॉक हो गया। हेडशॉट मारा था साले को, वो उतरा और हेडशॉट खा गया। बॉडी शॉट भी खाएगा तो मरेगा, नॉक हो जाएगा इस गन से। बॉडी शॉट बहुत है चाहे कहीं भी। हाँ तो लोग ज्यादातर शॉट गन रखते हैं। उन लोगों का पूरा स्क्वाड खत्म हो गया ना? हाँ खत्म। तो चलो अब मेरे को धीरे देख लो आराम किल से मिला। लूटो। नंबर 3 कहाँ उतरा है? ना वो तो बहुत हम लोग का स्क्वाड भी बच गया, हम लोग 3 लोग मिलके मार दिए। हेल्प चाहिए किसी को? नहीं हेल्थ तो है। चलो इंडिया लेवल 3। मेरे पास है। उन लोगों ने लूटा ही नहीं, सिर्फ चर्च पे आके खड़े हो गए मारेंगे। टाइम ही नहीं मिला। कोई बॉट है शायद मेरे पास। ओ नंबर 2 है। स्मोक ले लेना तो। स्मोक तो लेना ही पड़ेगा। बहुत जरूरी नॉक हो गया है। नंबर 3। नंबर 9 बोले तो 3 नंबर को काम आ रहा है। 3 नंबर को काम आ रहा है यहाँ रोड पे। बहुत तो आई नहीं है कहीं।
हम निकलते हैं, ग्रुप हो गया। आगे बैठो ना। पीछे बैठो। चलो शेल्टर में देखोगे कुछ? यहाँ प्लेयर चला है। प्लेयर हाँ, जाने यहाँ पे बहुत दूर। यहाँ पे बहुत कुछ मिलता है। लेकिन रिजेक्ट लगा। शेल्टर लॉक है यार हर तरफ। चलो ये नहीं, दूसरी तरफ से। प्लेयर के पास चले। तो शेल्टर में ही नहीं है, शूटिंग रेंज में। क्या बात है, बस गाड़ी लेंगे। अच्छा कहाँ चले यार प्लेयर? पता नहीं, मुझे पता ही नहीं चल रहा। Enemies ahead! हाँ हाँ, हाँ दिख गया। एक एक छोटा सा मार दो तो नीचे। बहुत लैग मेरे हो रहा पास है। AWM ना, या ग्रोजा आ गया होगा। भाई मत जा भाई, जॉर्जिया पुल है। जॉर्ज है। हाँ जॉर्जिया में। हम लोग आएंगे, हम लोग यहीं कैंपिंग करते हैं। अरे मेरा गेम चिपक गया। मेरा भी। इधर ही ना आएंगे वो लोग। रॉम मिल गया है तो हाँ पंगे मत लेना। अच्छा ऑम ना मिल जाए बस, बाकी जो भी मिले मिलने दो। बर्थडे क्रिएट हाँ तुमको मिला वो, मैं ले लेता हूँ। कैंपिंग कर लेते हैं। पूरा खाली। स्कोप तो है ही नहीं। डॉग के पास कोई है नहीं लग रहा है। चले क्या? पता नहीं किस पर भी हो सकते वो लोग। अरे वो लोग लगने दे रहे कि ड्रॉप के पास नहीं है, हम चाहोगे तो घूम लेंगे। छत पे बंदे, छत पे बंदे, छत पे बंदे हैं। हाँ दिख गया दिख गया दिख गया दिख गया दिख गया, मुझे दिख गया। ऊपर चलते हैं, उनका स्क्वाड हो सकता है।
ग्रोजा एम के पड़ी है। जो भी है देखेंगे। चलो अब आ गए हैं तो यूथ करके ही जाएंगे। दे दे भाई, गोली दे दे। यहाँ एक ड्रिंक पड़ा हुआ है मुझे चाहिए। कहाँ पर है बंदे? 7 पॉइंट्स की बुलेट देना है। यहाँ से देखते हैं कोई और है या नहीं होंगे तो लुक करेंगे हम। मेरे को तो अभी एक 7 की बुलेट, 7 कोई दिखता ही नहीं मुझे। है क्या? 7 की बुलेट हाँ मेरे पास है, उसमें तो था ना, मेरे पास कुछ नहीं है। ये बॉक्स में तो था। यहाँ मेरे पर मेरे भी से है, ले ले, मेरे से 100 ले ले। यहाँ पर मार्क कर रहा हूँ। Enemies ahead! मेरे पास आजा, 90 ले ले। यहाँ पर भी भाई इधर आजा। इसने कितने को मारा है ये देखो, 2 यहाँ पर पड़े हुए हैं। इनको उड़ा दिया। कुछ लूट कर लेते हैं। ये बंदा फ्लेयर चला के इस कंटेनर में फ्लेयर रखा था। हाँ এটাতে এক জলটা কি আছে? ওই জ্বলছে শরীরে। ওই তো জল নিয়ে এলাম। कोई दिख ही नहीं रहा है, किसको मारे ना। एक ही बंदा था। MK47 খাওয়ার পর থেকে লাস্টে পড়ে আছে। बहुत आ जाता तो मार लेता उसको। না বাবা, তুই খেলা নিয়ে বসেছিস। সেটা বেশ করে দেখতো। কষ্টটা হয়ে গেল। मगर मैं एक बात सोच रहा हूँ, ये बंदे अकेले मारा कि इन लोग कैसे कैसे मारा? নে পড়বি কি না খেলবি? ফ্যানের হাওয়ায় বসতাম শান্তি নেই। নে করে দে, ওইখানটা বসে কর। जोन दे दिया है गटका। 15 लोग ही बचे हुए, जिसमें 3 हम हैं। मैं गाड़ी में बैठा हुआ हूँ, आप लोग गाड़ी ड्राइव कीजिए। चलते हैं। ड्राइव करो। मुझे दिल नहीं है, कहाँ होंगे मुझे सब कुछ गए होंगे।
চেপে খাবি চলো চলো ड्रॉप आ रहा है ये रहा तो बंदे को देखता हूँ आसपास देखो बोलो तुम बंदे को देखता हूँ कौन मारे नहीं अब कहाँ गया ड्रॉप? मिल गया আরেকবার হবে একটু জল দিতে হবে अकेले नहीं चाहिए ओहो ये रहा एक है और लग रहा है बंदा कहाँ जाएगा बात कर না বাবা ওরে আরেকবার হ্যাঁ ये रहा ও বাবা दीदी चीज एक शॉट दिया था मैंने एक भी किल नहीं मिला कोई চেপে ধর ওটা ঢাকনাটা এবার চারিদিকে এখন কাটবে চেপে ধর किक मत दीजिए পায়ের কাছে রাখ পায়ের কাছে नॉक हो गया चले गया वो मार दिया मैंने एक ही तो था एक और कर दिया चले मैं कुछ ले लेता हूँ मेरे पास स्कोप भी नहीं है और एक किल भी नहीं मिला हमको 0 किल वाओ अभी है एक है एटेक्स मिला एक गई ये कौन है कहाँ से मार रहा है? पता नहीं वो पीछे वाला है क्या भाई ये टैक्स मेरा गिर गया यार ले लीजिए यहाँ पर ले रहा हूँ अच्छा 4x चाहिए तो ले लो हाँ जी दीजिए ये टैक्स दो दे दिए ओके कहाँ पर है वो ये एक मिनट बंदा देखने गया ওই রে दारा रे दारा हटो यहाँ से हट जाओ मेरे पीछे से हट जाओ ठीक है पड़ेगी तुम्हें मर गया उसको किसी और ने मार दिया किसको वो जो हमको मार रहा था पीछे वाला है इसको 3 तो हम लोगों ने मारा था तो किसी और ने मारा है भाई किसने मारा है ये मैं दिखा रहा हूँ ये रहा मुझे दिखा एनिमी रेड कर किल हो गया सही है अच्छा एक किल तो मिला हमको एक भी नहीं मिल रहा बिल्कुल किल करो अरे भाई अपना एक और है
बिल्डिंग पे आ जाओ सभी। आ रहे हैं। आपके तो 8 किल हो गए होंगे। नहीं मेरे 5 है। বেশি করে আসছে भाई मैं कैसे बच गया यही मैं सोच रहा हूँ। हाँ साला तीन 3 बंदे। मैं यहाँ से फायर कर रहा था जिससे लोग भाग जाए और डर गए लोग। वो एक कैसे भगा देखा तुमने? हाँ एक भागा उसको अभी मारे लेट गया था मतलब अपने टीम को ही छोड़ के भाग गया। पता नहीं कितने दिन में होगा ये भी। होगा। कितने बंदे बचे हुए? हम 3 हैं, वो 4 होगा कोई और एक गलत से। আরে করে দে রে আলুগুলো শুকিয়ে গেল আর একবার ঘুরিয়ে দে তাহলেই তো হয় बिल्कुल सही जगह। ব্যাস চলে যা। कोई तो आ जाए। শেষটা অফ করবি कोई नहीं दिख रहा। एक स्क्वाड है और एक बंदा है अकेला। जहाँ तक मुझे लगता है वो सारे यहीं पे ही होंगे क्योंकि इस घर के पीछे। हाँ अब तो यहीं पर है कंफर्म यहीं Enemies पर है। ahead! चला हाँ चलो। कहाँ पर हो भाई, जरा मुंडी तो दिखा अपनी। भाई ने तो फायर किया। दिखा मेरे को। आ रहे हैं आ रहे हैं।
जीत गए वाह यस ब्रो यस विनर विनर चिकन डिनर अच्छा बाप रे 9 किल नाइन 8 हमारे भी वाला